पोको का C31 एक हैंडसेट है जो कि डेड मोबाइल आया हुआ है। USB DC चार्जर में चेक किया हूँ, इसका 0 से ऊपर रीडिंग नहीं ले रहा था। USB चार्जर में 0.4 मिली एम्पर ले रहा है, तो इसका मतलब आता है कि ये मोबाइल शॉर्टिंग में आता है ज़्यादातर ऐसा रीडिंग में। इसमें रोजिन स्मोक अप्लाई कर लूँगा, उसके बाद इसमें वोल्टेज इंजेक्ट करूँगा। वोल्टेज इंजेक्ट करके देखूँगा हमारा प्रॉब्लम सब होता है कि नहीं होता है। वोल्टेज इंजेक्ट करके देखूँगा इसमें क्या सीन है। देख सकते हैं वोल्टेज इंजेक्ट करने के बाद कैपेसिटर हमारा मेल्ट होने लगा है, इसका मतलब प्रॉब्लम हमारा मिल गया है। हर बार ज़रूरी ना हो कि CPU से प्रॉब्लम हो, रैम से प्रॉब्लम हो। इस तरह छोटा छोटा फॉल्ट में फ़ोन डेड हो जाता है। प्रॉपर हमें डायग्नोसिस किया, प्रॉब्लम हमारा सॉल्व। देख सकते हैं मोबाइल हमारा कम्प्लीटली चार्जिंग लोगो आ गया। अब इसको ऑन करके देख लेते हैं फ़ोन हमारा ऑन होता है कि नहीं होता है। देख सकते हैं मी लोगो आ गया है, फ़ोन हमारा कम्प्लीटली प्रॉब्लम्स डन हो चुका है। थैंक यू एवरीवन।